हेलो गाइस, देखो यहाँ पे इतनी बारिश हुई है। ये तो पानी पानी है सब। देखो ठंडी की वजह से देखो बर्फ़ जम गई है। पूरी पूरी पहाड़ी पे बर्फ़ है। देखो गाइस, पूरी पहाड़ी पे बर्फ़ है। वो दिख रही है बर्फ़, देखो पूरी पूरी पहाड़ी पे बर्फ़ है गाइस। पेज फॉलो करो भाई, कमेंट करो। मैं ये सामने दिख रहा है माता वैष्णो देवी का मंदिर इस पहाड़ी पे। देखो देखो ये आज मेरा मालदह खुलेगा, यहाँ से मैं जाऊँगा अपने। देखो